ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਸੰਧੂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਕੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਦੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਕਹਿਰ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਐਲਾਨ ਕੀ ਹੈ ਦੱਸਦੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਤਿੰਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲੰਧਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਫਿਊ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੋ ਇੱਕ ਕਰਫਿਊ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੱਸਦੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿ ਹੁਣ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਨਵੇਂ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਕਾਰਡ ਤੋੜ ਕੇਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦਾ ਕਹਿਰ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਹੈ ਉਹ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ ਰਾਤ ਦੇ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਇਹ ਕਰਫਿਊ ਜਾਰੀ ਹੋਵੇਗਾ ਜੋ ਕਿ ਸਵੇਰੇ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਗੂ ਰਹੇਗਾ ਕੱਲ ਫਿਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਰਫਿਊ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹੇਗਾ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਬਰ ਜੋ ਅਹਿਮ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਕਹੀ ਹੈ ਉਹ ਖਬਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਾਲੇ ਵੀ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਕੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਆਪਣੇ ਵਹੀਕਲ 'ਤੇ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਧਨ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾਇਆ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਜਿਸਨੇ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਪਹਿਨਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਉਸਨੂੰ ਸੜਕ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਖਿਲਾਰ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਧੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹਨਾ ਪਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਪਵੇਗਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮਾਸਕ ਲਗਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਸਜ਼ਾ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਸਕ ਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇਗਾ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਟੀਮ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਇਸ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੇਗੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸ ਰੂਲ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਇਸ ਰੂਲ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਸਕ ਲਗਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੋਕ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਹੋਰ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਕ ਕਿ ਲਾਗ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡ ਤੋੜ ਕੇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਹੀ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮਾਸਕ ਪਾ ਕੇ ਘਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੇ ਜਾਂ ਜੋ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੜਕ 'ਤੇ ਖਿਲਾਰਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਸੋ ਇੱਕ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿ ਹੁਣ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਤਿੰਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇਗਾ ਲੁਧਿਆਣਾ ਜਲੰਧਰ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲਗਾਤਾਰ ਚੈਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇਗੀ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਵੇਰੇ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੂਰ ਦੁਰੇਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪੈ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਖਬਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਕਈ ਵਾਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਸਫ਼ਰ 'ਤੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚੋਂ ਵਾਪਸੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੰਬੇ ਸਫ਼ਰ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਖਬਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਫਿਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੇ ਕੇਸ ਕਿੰਨੇ ਆਏ ਨੇ ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ 1000 ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਉੱਪਰ ਕੇਸ ਆਏ ਨੇ 1063 ਨਵੇਂ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸੈਂਪਲ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲੈ ਗਏ ਨੇ 6,46,439 ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸੈਂਪਲ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 21,930 ਲੋਕ ਹਾਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ ਸਨ ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਏ ਨੇ 14,400 ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਐਕਟਿਵ ਕੇਸ ਹਾਲੇ ਵੀ 7,351 ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 539 ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਮੌਤਾਂ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਅੱਜ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸਿਟੀ ਦੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸਿਟੀ ਨੂੰ ਸਮਾਰਟ ਸਿਟੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਏ ਦਿਨ ਹੀ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਫਿਰ 296 ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਕੇਸ ਆਏ ਨੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 70 ਨਵੇਂ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 67 ਕੇਸ ਆਏ ਨੇ
पटियाला जिथे फिर आज नाइट करफ्यू लगाया गया है। सो यह वो शहर ने जिथे ज़्यादा केस आए क्योंकि लुधियाना भी नाइट करफ्यू का ऐलान किया गया जिथे अज 296 नवे केस आए हैं। जलंधर के भी इसे किया गया क्योंकि अज फिर 70 नवे केसों की पुष्टि की गई है। पटियाला शाही शहर पटियाला मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह होना का उत्थे 122 नवे केस सामने आए हैं जिसके मद्देनज़र हुण कैप्टन होना ने यह ऐलान किया कि इन तीन जिलों के जो नाइट करफ्यू रहेगा। अमृतसर में अज 67 केस नवे देखने को मिले हैं। संगरूर 32 नवे केस आए हैं। मोहाली में 77 केस ने। हुशियारपुर 11, गुरदासपुर 53, फिरोजपुर 7, पठानकोट 41 नवे केसों की पुष्टि की गई है। इस दे नाल जेकर गल की जाए तरन तारण की माझे की गल कर लेने तरन तारण के जड़े ने 29 नवे केस ने वो सामने आए ने। बठिंडा 49 केस ने। फतेहगढ़ साहब 26, मोगा 14, SBS नगर 11, फरीदकोट 19, फाजिलका 16, कपूरथला 26, रोपड़ 32, मुकसर 13 नवे केसों की पुष्टि हुई है। बरनला 37, मानसा के टोटल 15 नवे केसों की पुष्टि की गई है। सो लगातार ही पंजाब इन्ना अंकड़ा वधदा जा रहा है जिसके मद्देनज़र हुण कैप्टन अमरिंदर सिंह ने यह जी 27 वरती है इन्होंने अज भी मीडिया के नाल पत्रकारों के नाल रूबरू होंदे हुए अपनी फेसबुक पर लाइव भी हुए ने जनता के रूबरू हुए ने जिस तो बाद उन्होंने ये जरा ऐलान किया है। सो हुण एक होर गल थोड़े नाल जो कि बहुत अहम खबर है वह भी थोड़े नाल साझा कर लैंदे हां। वो खबर आ रही है रूस के वलों। सो हुण रूस ने एक दावा कर दिता कि COVID-19 का जिहड़ा टीका है वह तैयार हो चुका है जिसनों 12 अगस्त तक जिहड़ा आ लॉन्च कर दिता जाएगा। सो इस दे नाल तुहानूं पूरी खबर दसदे चलदे कि करोना वायरस का जिहड़ा कहर है वह लगातार वाधा जा रहा है। दुनिया हर एक आदमी है इसनों एक इंतज़ार कर रहा है कि कदों खत्म होगा, कदों कोई वैक्सीन बनेगी, टीका बनेगा कि जड़े लोग फिर तो आज़ाद घूमणगे। जिस तरह पहली जिंदगी असी बिना बंदिशों के ज्यौते सी उस जिंदगी ज्यौना चाहते हैं। अज साडे चेहरे ते मास्क आ चुके ने, बहुत सारिया पाबंदियां लग चुकिया ने। खाण पीन तो बहरला असी वधेरे डर जाने कि असी कित्थे खावांगे। कई बार असी जेकर बाहर सड़कां ते खाना भी होवे, पहला कोई परहेज नहीं हुंदा सी, जिथों दिल करदा सी खड़ के खाना शुरू कर देंदे सी। पर अज खाण लग्या सी 100 वार सोचदे आ कि करोना वायरस फैलिया होया, पता नहीं खाना बनाने वाले ने अपने हाथ धोते होणगे, किस तरह बनाया होवेगा। साडे मन दे विच 100 तरह के जिहड़े सवाल खड़े हुंदे आ। सो इन्हां सवालों नूं हुण खत्म करन जा रहा रूस। सो रूस ने एक दावा किया कि हुण जिहड़ा 12 अगस्त नूं जिहड़ी करोना वायरस की जिहड़ी वैक्सीन है वह रजिस्टर कराई जाएगी। हालांकि रूस के सेहत मंत्री मिखाइल मुराशको ने यह कहा कि रूस की जिहड़ी वैक्सीन का ट्रायल सफल हो रहा है। सो अक्टूबर महीने तो देश के जिन्हें भी पैमाने पर जिहड़े लोग ने सो टीकाकरण का जिहड़ा काम है वह शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि इस वैक्सीन लगाउण दे विच जिहड़ा पूरा खर्चा आया है वह सरकार जिहड़ा चुक रही है। इस दे नाल ही उप सेहत मंत्री अलोग ग्रिदनेव ने कहा कि रूस जिहड़ी है 12 अगस्त नूं दुनिया की पहली करोना वायरस वैक्सीन जिहड़ा रजिस्टर करावेगा। इस दे नाल ही उप मुख्यमंत्री ने यह कहा कि ओरफा शहर दे विच सो इस समय वैक्सीन का तीसरा पड़ाव चल रहा है। सो ये परीक्षण बेहद महत्वपूर्ण ने। सो यह समझना होगा कि वैक्सीन जिहड़ी है सुरक्षित भी रहे। सो मैडिकल प्रोफेशनल अते होर जिहड़े सीनियर नागरिक ने सब तो पहला उन्होंने जिहड़ा करोना वायरस का जिहड़ा टीका उन्होंने लगाया जाएगा। सो मंत्री ने कहा कि इस वैक्सीन की जिहड़ी प्रभावशीलता आ वह भी मापी जाएगी। इस दे नाल देश की जनसंख्या के अंदर जिहड़े रोग इस जिहड़ा रोग है उसनों रोकण की किन्नी क्षमता होगी, किन्नी समर्था होगी, यह भी देखना बाकी होगा। तो वैक्सीन क्लीनिक ट्रायल जिहड़ा 100% सफल रही है। सो इस तो पहला रूस ने यह कहा से कि उन्होंने जिहड़ी करोना वायरस वैक्सीन है उहदे जिहड़े ट्रायल लै गए ने 100% सफल रहे ने। इस वैक्सीन नूं रूस के रक्षा मंत्री मंत्रालय ने कहा सी कि गमलिया नैशनल सेंटर फॉर रिसर्च ने जिहड़ा तैयार किया है। रूस ने कहा कि क्लीनिक ट्रायल च जिन्हां लोगों को करोना वैक्सीन लगाई गई है उन्हां दे विच सारे ही जिहड़े ने ओ इस रोग दे नाल लड़न दी जिहड़ी समर्था रखदे ने। सो इस ट्रायल नूं जिहड़ा 42 दिन पहलां शुरू किया गया सी उस समय जिहड़े वॉलंटियर सी उन्हां च भारी उत्साह मिलिया। सो उन्हां
लोगों ने जोड़ा ट्रायल अपने आजमाना शुरू किया तो बहुत सारे जोड़े अस्पतालों के करोना वैक्सीन जी लगाई गई सी। फिर लोग जोड़े से सोमवार को जो दोबारा हस्पताों के गए उन्होंने जी जाँच की गई तो उस तो बाद जोड़ा इन्हों की जी ट्रायल लै गई तो जो ट्रायल ने 100% सफल रहने। अक्टूबर महीने तो जो देश भर के टीकाकरण शुरू होगा। सो सेहत मंत्रालय ने कहा है कि रक्षा मंत्रालय ने गल आखी कि जोड़े इसके प्रमाण ने स्पष्ट रूप से सामने आ गए हैं। सो वैक्सीन लगाने के जोड़े लोग ने वो किन्ने अंदरों मजबूत होंगे सो उस तो बाद ही जोड़ा आ वड्डी परेशानी तो निजात जोड़ी आ मिल सकती है। रूस ने दावा किया कि कोरोना वायरस के खिलाफ जोड़ी जारी पूरे विश्व भर के जोड़ी लड़ाई है वो COVID-19 के जोड़े वैक्सीन विकसित की गई है। सो दूसरे कई महीने तो वो अगे चल रहा है। सो रूस का यह कहना है कि बहुत सारे जोड़े देश ने इस वैक्सीन तैयार करने के लगे हुए सन पर असी जोड़ा पहला ही दिखा दिता है कि हूँ जी इसकी वैक्सीन है वह तैयार कर ली गई है तो जल्द ही जी इस रजिस्टर करवाता जाएगा। सो जोड़ा रूस ने यह दावा तो कर दिता है पर कि वाकई ही 12 अगस्त तक जोड़ा आ ये टीका जोड़ा रजिस्टर जेकर करवा दिता गया तो फिर बहुत चंगी गल होगी। इस दुनिया से जोड़ी महामारी फैली हुई है उसके नाल जोड़ा असी सारे लड़ सकते हैं इस महामारी उस दुनिया तो खत्म किया जा सकता फिर तो जी असी चंकी जिंदगी है जी बेडर बेझिझक होकर ज्यो सकते हैं क्योंकि जेकर टीका आ गया तो सूँ एक थोड़ी जी सा चिंता जो मत्थे जी लकीर होंदिया ने चिंतावान होंदिया ने वह दूर तो जरूर हो जाएगी। कम से कम जोड़ा ये टीका आ चुका है इस तो जी सू बीमारी तो निजात तो मिल सकेगी क्योंकि हूँ जेकर गल की जाए करोना महामारी इस कदर फैली हुई है पंजाब दे विच पूरे देश दे विच लोग एक दूजे दे नाल संपर्क विच आउण तो भी डरते हैं जेकर जिथे ज़्यादा भीड़ भाड़ होवे उत्थे भी इकट्ठ करन तो मनाही की गई है। एक दूजे दे असीं घरां च जाना होवे असीं डरदे हां कि शायद किसी इस बीमारी से जरा पीड़ित ना हो जाइए। सो बड़े वड्डे मन के डर होंगे ने जिस करके असी घर तो बाहर भी बहुत घट निकलते हैं लोगों के नाल मिलते जुलते भी घट हाँ पहला असी सारे जने एक दूजे ना हैंडशेक करके मिलते सी इस सारिया ही चीज़ा साड़िया जड़िया ने दूर हो चुकी ने। महामारी ने जोड़ा सानू बिल्कुल लॉक करके रख दिता है बहुत चीज़ों पर पाबंदी भी लग चुकी है जिसके ही मद्देनज़र हुण जिहड़े असीं डरदे कि कोई टीका नहीं बनिया जेकर इस बीमारी तो पीड़ित हो गए तो मौत होने का भी खदशा है क्योंकि पंजाब दे विच अज अंकड़े की गल की जाए तो 539 के करीब जिहड़ा ये अंकड़ा पहुँच चुका है 539 मौतां हो चुकी ने जिहड़े बजुर्ग ने बच्चे ने ज़्यादातर इस महामारी की लपेट में आ रहे हैं तो मौतों के अंकड़े में इजाफा भी होंदा जा रहा है। पर जेकर रूस के वलों अपना दावा जिहड़ा टीका लियाउण दा कीता जा रहा जेकर वह वाकई ही सफल हो जाता है सो बहुत चंगी गल होगी पूरी देश दुनिया के लिए कि यह जरा टीका है जेकर लगाउण दे नाल बीमारी तो सानू निजात मिलती तो बहुत जड़ी चंगी खबर है। इस दे नाल एक बार फिर तो अपने डेली पोस्ट पंजाबी दे दर्शकों दसते चलते हैं कि एक बार फिर तो जोड़ा आ नाइट करफ्यू जारी कर दिता गया है पंजाब के 3 ज़िलों के पटियाला लुधियाना जलंधर के रात के 9 बजे तो लैके एक करफ्यू जारी रहेगा जो कि सवेरे 5 बजे तक इस तरह लागू रहेगा फिर तो जो कि 5 बजे तो बाद जो फिर नित दिन की अज तक की रूटीन है उस तरह जी पुलिस की चैकिंग भी रहेगी डॉक्टर भी अपनी सेवावान निभागे लोगों का जोड़ा आना जाना उस तरह लगातार जारी रहेगा पर 9 बजे तो लैके 5 बजे तक जोड़ा नाइट करफ्यू इस तरह लगा रहेगा तो नाल दी नाल एक बार फिर तो दस दें कि मास्क पाना बेहद जरूरी है जेकर घरों बाहर जा रहे हो तो मास्क लगा के ही जरूर जाओ नहीं तो हम जिते पंजाब पुलिस पहला थोड़ा चलान कटती सी थानू चलान भरना पैंदा सी उत्थे हुण तुहानू एक घंटा धुप्पे खड़ना भी पैना पै सकदा जेकर तुसी मास्क नहीं लगाया होया। इस तरह होर की अपडेट आएगी लगातार असी डेली पोस्ट पंजाबी ते थोड़े नाल सांझा करदे रहांगे हुण दिओ आ गया